नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल देशी की ओर में। दोस्तों, सर्दी, खांसी व जुकाम और गले में दर्द व खराश होना एक आम बात है। ठंड के मौसम में या बदलते मौसम में हल्की सी लापरवाही हमें इसके चपेट में ले आती है। बार बार दवाइयाँ लेने के बाद भी अगर आपका सर्दी जुकाम पूरी तरह से ठीक नहीं हो रहा है या फिर आप इसकी चपेट में बहुत जल्दी आ जाते हैं, तो आप हमारा वीडियो अंत तक देखिए, क्योंकि ये जो उपाय हम बताने जा रहे हैं वे आपके पुरानी से पुरानी सर्दी व जुकाम की समस्या को ख़त्म करने में बहुत फ़ायदेमंद हैं। दोस्तों, आज हम बताएंगे सर्दी जुकाम को ठीक करने के कुछ घरेलू टिप्स जो कई वर्षों से अपनाए जा रहे हैं, और इनका सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि इनका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। सर्दी जुकाम होने पर हम आपको सबसे पहले बताते हैं एक रामबाण काढ़ा। इसके लिए आपको जो इंग्रेडिएंट्स लेना है वो है 4 से 5 लौंग, 2 छोटी इलायची, आधा चम्मच अजवाइन, 1/4 चम्मच हल्दी, 3 से 4 काली मिर्च, छोटा अदरक का टुकड़ा, 5 से 6 तुलसी के पत्ते और एक छोटा गुड़ का टुकड़ा। ध्यान रहे आपको शक्कर का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। ऊपर बताए सभी सामान को अच्छे से कूटकर या मिक्सर में बारीक पीस लेना है। अब आपको 1 गिलास पानी एक गंजी में डालकर उसमें यह मसाला डाल देना है और लो फ्लेम पर उबलने देना है। करीबन 10 मिनट में जब यह पानी आधा कप जितना बच जाए तो उसे छानकर एक गिलास में निकाल लेना है। अब आपको इसमें 1 चुटकी काला नमक मिला लेना है। बस दोस्तों, यह काढ़ा आपको गर्म ही सेवन करना है, और ध्यान रहे इसके पीने के आधे घंटे तक आपको कुछ खाना पीना नहीं है। अगर आप इसको रात को पीकर सोएंगे तो सुबह तक आपको सर्दी जुकाम में बहुत ज़्यादा लाभ दिखेगा। जिन लोगों को बार बार सर्दी जुकाम होता है उन्हें आधा चम्मच तुलसी के रस के साथ साथ आधा चम्मच लहसुन का रस निकाल लेना है। इसके अलावा आपको लेना है 1 या 2 काली मिर्च का चूर्ण। 1 गिलास पानी में तुलसी व लहसुन के रस के साथ काली मिर्च चूर्ण चम्मच की सहायता से अच्छी तरह मिला लें। इस बताए घोल का रोज़ दिन में एक बार सेवन करें। ऐसा 15 से 20 दिनों तक लगातार लेने से आपके बार बार होने वाले सर्दी व जुकाम में पूरी तरह से आराम लग जाएगा। अगर आपको सर्दी जुकाम के कारण कफ जम रहा हो तो आप 1 चम्मच अजवाइन को एक कपड़े में रख लें, एक पोटली नुमा बना लें। इसे तवे पर हल्का गर्म करके बार बार सूंघने से छाती में जमा सारा कफ बाहर आ जाएगा। इसके अलावा आप गर्म पानी को अच्छा उबाल कर उसमें थोड़ा विक्स या बाम डालकर इस गर्म पानी की भाप लेने से भी सर्दी व कफ में बहुत राहत मिलती है। दोस्तों, ऊपर बताए नुस्खों का प्रयोग करके देखिए, निश्चित तौर पर आपको इससे फ़ायदा मिलना ही मिलना है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक के बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए, और यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इस चैनल पर लेकर आते हैं तरह तरह की घरेलू दवाइयाँ। साथ ही साथ सब्सक्राइब करने पर आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिलते रहेंगे। तो फिर हम आपके साथ जल्द ही एक नया नुस्खा लेकर आएंगे। तब तक के लिए
Stay healthy, stay